I love you Aashiq. Please pick up the phone. सोलो समय चैनल का होस्ट आपको तो इंटरव्यू प्रिंसिपल तो सर मैं आपके लिए को न्यू इंटरव्यू लेके आ चुका हूँ। तो सर मेरे को कमेंट आता है आई लव यू आशिक नाम का इंटरव्यू बनाना, तो मैं आई लव यू आशिक नाम का इंटरव्यू लेके आ चुका। अगर आप फर्स्ट टाइम आए तो अंत तक बनाना। तो सर अगर आपको भी इस नाम का इंटरव्यू चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का या अपनी जेफ का आपको किसी भी नाम का इंटरव्यू चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, मैं आपको उस नाम का इंटरव्यू जल्द से बना के दे दूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ, अगर आपको इंटरव्यू सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, मैं आपको बता दूँगा इंटरव्यू कैसे सेट कर सकते हो अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या होगा, जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन आएगी, फिर वहाँ जाकर अपने नाम का इंटरव्यू इसलिए डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन चैनल की लिंक दे रखा है, वहाँ जाकर अपने नाम का इंटरव्यू इसलिए डाउनलोड करके अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया तो जाकर इंस्टाग्राम में फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे रखा है। यहाँ आपको कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम में मैसेज कर दे, वहाँ मेरी ढेर सारी बातें सीखी। दोस्त आई हो आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट से करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के टाटा बाबा, ख्याल रखो अपनी फैमिली का। I love you Aashiq. Please pick up the phone. I love you Aashiq. Please pick up the phone. I love you Aashiq. Please pick up the phone. I love you Aashiq.